हेलो स्टूडेंट, वेलकम अगेन टू द केमिस्ट्री क्लास। एंड इन दिस क्लास वी विल सॉल्व सम क्वेश्चंस ऑन द प्रीवियस टॉपिक टू कंफर्म दैट यू कम टू नो एवरी टॉपिक ईजली। नाउ सी द नेक्स्ट क्वेश्चन। इन दिस क्वेश्चन यू विल सी दैट हियर इज कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड CH3। Then you see that in this carbon and hydrogen there are two sigma bond. One sigma bond is between this carbon and carbon. Three sigma bond. Now this between this two carbon there are one sigma bond. Then it will be four sigma bond. Then one sigma bond will be this carbon and hydrogen. Five sigma bond and one bond between the carbon carbon of this, okay, then there will be once again 1 2 3 4 5 sigma bond and one is between this 6 sigma bond and 3 with this carbon atom there is 9 sigma bond. Here see, you can sigma bond between carbon carbon is 3. 3 carbon is here, 1 2 3 1 2 3 carbon which have the some bonds. Then carbon between the carbon there is 3 sigma bond and between the carbon hydrogen there is 6 sigma bond. Okay, there will be total 9 sigma bond in this compound, 9 sigma bond in this compound. And there are two pi bond. One pi bond is between this carbon and other is between this carbon. This way in this compound there are 9 sigma bond and 2 pi bond. Okay, now see the next question. In this question you have to predict the hybridization. And without making any structure you cannot decide properly. However, in some compound you can explain by seeing the structure. Like in this compound, you see in this compound CH3Cl. Here is four sigma bond. Four sigma bond around the carbon, three with the hydrogen, one with the chlorine. Therefore hybridization will be sp3. Okay, if you see about this compound, okay, in this compound CH3 have sigma bond and hybridization will be sp3. Hybridization of this carbon will be sp3 and hybridization of this carbon will be sp. So there is sp3 and sp both hybridizations. Okay, sp3 hybridization in this CH3 group. sp3 hybridization is in this CH3 group. And hybridization of the CO bond is sp2. Thus in this compound there are sp3 and sp2 hybridization. Now see this. Here between carbon and hydrogen, here is sp3 hybridization because carbon make 3 bond with the hydrogen, 1 bond with the next carbon. Therefore in this compound carbon has 4 sigma bond. First carbon has the 4 sigma bond, therefore it is sp3 hybridized. Now in case of CN, you will see three bond between carbon and nitrogen. That is 2 pi and 1 sigma. And 1 sigma with this carbon. Therefore hybridization, there are 2 sigma bond. If there are 2 sigma bond, there will be sp hybridization. If in any compound carbon has
4 sigma bond, then will be sp3 hybridization. If there is 3 sigma bond, then hybridization will be sp2. If there is only 2 sigma bond with the carbon, then hybridization will be sp. Hybridization will be sp. Okay, so in this compound here is sp and sp3 both hybridization. Now in case of this, you can see here carbon has 3 sigma bond, only 3 sigma bond. This way you can see, suppose this is the hydrogen and this is the carbon, double bond with oxygen, double bond with oxygen. There is double bond with oxygen and here is single bond. Then carbon has only 3 sigma bond. Therefore this carbon is sp2 hybridized. sp2 hybridized. Now in this compound C, this carbon has 4 sigma bond. Therefore this one is the sp3 hybridized. This carbon has 3 sigma bond. This one and this one has 3 sigma bond. Therefore its hybridization will be what? Its hybridization will be sp2. Now in case of cyanide, here carbon has 3 bond with nitrogen and 1 with the carbon. Therefore carbon has only 2 sigma bond. Therefore last carbon, any CN, is sp hybridized. Okay, इस तरह से हमने सॉल्यूशन कर लिए. और भी कंपाउंड आप करेंगे तो अच्छा लगेगा. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राइट द स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन इन द फॉलोइंग कंपाउंड्स एंड द शेप ऑफ ईच. नाउ यू कैन डिसाइड हियर. इन केस ऑफ दिस कंपाउंड कार्बन हैज sp2 hybridization. Therefore hybridization is sp2, but shape is triangular. Okay beta, shape is triangular. Okay, in this B, you can see in the B there are 4 sigma bond, 3 with hydrogen and 1 with the fluorine. Therefore hybridization will be sp3 hybridization and tetrahedral shape will be there. What will be? Tetrahedral shape will be there. In case of C, here is the hydrogen cyanide. Here is 1 sigma bond with the hydrogen carbon and 1 sigma bond with the carbon nitrogen. Therefore hybridization will be here sp2, and in case of sp2 hybridization, in case of sp hybridization there is linear shape. In case of sp3 hybridization there is tetrahedral shape. In case of sp2 hybridization, shape is triangular planar. Okay, चलिए हम नेक्स्ट टॉपिक पे हम लोग आते हैं, स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द ऑर्गेनिक कंपाउंड. अब हमें ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है, अगर स्ट्रक्चर डिनोट करना, स्ट्रक्चर रिप्रेजेंट करना, स्ट्रक्चर बनाना हमने सीख लिया तो ऑर्गेनिक कंपाउंड, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हमें आ गई. अगर हमने स्ट्रक्चर बनाना सीख लिया तो इसका मतलब है कि हमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आ गई. तो भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जानने के लिए हमें क्या सीखना पड़ेगा? एक स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड. अब हम तीन तरह से स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं. एक कंप्लीट स्ट्रक्चर बोला जाता है,
एक कंडेंस स्ट्रक्चर बोला जाता है, एक बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर बोला जाता है। तीन तरह से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक तो हमारा कंप्लीट स्ट्रक्चर, एक हमारा कोवेलेंट कंडेंस स्ट्रक्चर, एक हमारा बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर फार्मूला। इन तीन तरीकों से हम जो है कि कंपाउंड्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब आकर के देखते हैं कैसे कैसे हम कंपाउंड को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कैसे कैसे कंपाउंड को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। लेविस का एक डॉट स्ट्रक्चर हम लोगों ने सीखा था जब हम लोग बॉन्ड शेयरिंग दिखा रहे थे, तो डॉट स्ट्रक्चर के थ्रू ही सीख रहे थे। तो एक तो लेविस का स्ट्रक्चर है जिसे डॉट स्ट्रक्चर कहते हैं, अगर उसी में हमने बॉन्ड बना के दिखा दिया कि एक इलेक्ट्रॉन शेयर हुआ तो सिंगल बॉन्ड, दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए तो डबल बॉन्ड, तीन इलेक्ट्रॉन शेयर हुए तो ट्रिपल बॉन्ड, इलेक्ट्रॉन शेयर हुए मगर सिंगल बॉन्ड बनाए, तो सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना हमें बहुत ज़रूरी है, आना चाहिए। अगर स्ट्रक्चर का रिप्रेजेंटेशन सही नहीं आया तो हम बहुत से ऑर्गेनिक क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, बहुत से ऑर्गेनिक क्वेश्चंस को हम नहीं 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 कर पाएंगे, ठीक है। अब लुईस ने ही हमें बताया था डॉट स्ट्रक्चर और डैश स्ट्रक्चर, अब पहले हम अगर किसी के अंदर डैश स्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं, यानी डैश स्ट्रक्चर का मतलब हो गया बॉन्ड स्ट्रक्चर जिसमें हम बॉन्ड को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि यहाँ पे अगर हमने देखा जाए तो ये जो हम कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड दिखाते हैं, बॉन्ड दिखाते हैं, ये सब क्या है, डैश स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब ये एक तरह से कंप्लीट स्ट्रक्चर को बताता है, ठीक है, कंप्लीट स्ट्रक्चर को बताता है। और एक होता है हमारा कंडेंस स्ट्रक्चर, क्या होता है, कंडेंस स्ट्रक्चर। कंडेंस क्या हुआ, पहले हमारा ओपन था इस तरह से, ये हमारा जो है कि कंप्लीट स्ट्रक्चर शो कर रहा था। अब अगर इसी चीज़ को हमने ऐसे लिख दिया CH3, CH2, CH3 ऐसे लिख दिया, इसको कंडेंस स्ट्रक्चर बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, कंडेंस स्ट्रक्चर। ये हमारा क्या है, कंडेंस स्ट्रक्चर है। लेकिन अगर इसी को हमने ऐसे करके ऐसे दिखा दिया तो ये हमारा बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर है। हमें इन तीनों स्ट्रक्चर के बारे में खुले मन से एकदम पढ़ना होगा अगर हम चाहते हैं कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हमारी बहुत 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 अच्छी हो जाए, तो उसके लिए हमें ये पार्ट बहुत अच्छे से पढ़ना होगा। ये पार्ट क्या करना होगा, हमें बहुत ही अच्छे से पढ़ना होगा, आई बात सुन। तो अगर हम इस तरह से स्ट्रक्चर दिखाते हैं और यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड ना हाइड्रोजन बॉन्ड ना हाइड्रोजन बॉन्ड, यहाँ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते हैं, फिर यहाँ यहाँ बनाते हैं, फिर यहाँ यहाँ बनाते हैं, ये हमारा कंप्लीट स्ट्रक्चर है। लेकिन उसको हमने पास पास बना दिया, ये कंडेंस स्ट्रक्चर हो गया। इसी को हमने बॉर्डर लाइन में बॉन्ड लाइन में ऐसे दिखा दिया तो ये हमारा बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। इतनी तरह से हम रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। अब कुछ रिप्रेजेंटेशन ऐसे होते हैं कि हम बोर्ड के ऊपर 3D कैसे शो करेंगे, बोर्ड के ऊपर 3D कैसे शो करेंगे। अब 3D शो करने के लिए हम लोग जानते हैं कि बोर्ड पे एटलीस्ट जो है कि 2 डायमेंशन तो बन जाते हैं। अब बचे कि 2 बॉन्ड जो कि 3 डायमेंशन में है, तो जो हमारे सामने से होगा, जो हमारे सामने होगा उसको सॉलिड दिखाएंगे, जो हमसे दूर होगा उसको वेज शेप दिखाएंगे। आई होप ये बात समझ में आ गई होगी।
चलिए आगे देखते हैं, अभी कुछ समझ में आ जाएगा। ये देखिए ये स्ट्रक्चर क्या है, ये जो स्ट्रक्चर हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये जो हमें स्ट्रक्चर यहाँ दिख रहा है, ये कंप्लीट स्ट्रक्चर है। ये क्या है? कंप्लीट स्ट्रक्चर, सी एस कंप्लीट स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसको बहुत ध्यान से देख लीजिए, ये क्या है? कंप्लीट स्ट्रक्चर। दूसरा हम यहाँ पे देखते हैं, ये यहाँ पे ये हमारा है कंडेंस स्ट्रक्चर। ये क्या है हमारा? ये है कंडेंस स्ट्रक्चर। ये कंडेंस स्ट्रक्चर को बता रहा है। ये नीचे इसको भी कंडेंस स्ट्रक्चर बता रहा है, ये हमारा कंडेंस स्ट्रक्चर है। लेकिन अगर बॉन्ड लाइन की बात होती है तो ये हमारा बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर है। ये हमारा क्या है? बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो इतनी तरह से हम कंपाउंड को, कार्बन कंपाउंड को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इतनी तरह से कार्बन कंपाउंड को क्या कर सकते हैं? रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब ये रिप्रेजेंटेशन हमें आ गया, कंपाउंड बनाना आ गया, तो हमारे लिए केमिस्ट्री बहुत बहुत आसान हो जाने वाली है। केमिस्ट्री हमारे लिए क्या होने वाली है? बहुत बहुत आसान होने वाली है। तो चलिए इसको आसान करते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं। स्ट्रक्चर हमने देख लिया, इस पर हमें प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। प्रैक्टिस कर लिया हमने तो जो है कि उसे जो है प्रैक्टिस करने के बाद वो चीज़ें हमें अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे कंपाउंड के अंदर, यहाँ कंपाउंड के अंदर जो है, देखिए यहाँ पे इस कंपाउंड का कंडेंस स्ट्रक्चर दिया हुआ है। ये हमारा कंडेंस स्ट्रक्चर, ये कंडेंस स्ट्रक्चर है। अब इसको यहाँ पे हमने ओपन कर दिया, इसको हमने क्या किया? ये ओपन कर दिया। अब ये हमारा है कंप्लीट स्ट्रक्चर, इसी को हम कहते हैं कंप्लीट स्ट्रक्चर। ये है कंप्लीट स्ट्रक्चर। बॉन्ड को हमने ओपन कर दिया, सारे सिंगल बॉन्ड को विजिबल कर दिया, जो छिपा हुआ था वो दिखने लगा। इस वाले में अगर ऊपर देखा जाए तो सब में बॉन्ड छिपा हुआ है। अब ये बॉन्ड छिपा हुआ है, इसको हमने ओपन कर दिया, ये कंप्लीट स्ट्रक्चर हो गया। लेकिन अगर इसी को हम कंडेंस स्ट्रक्चर बोलेंगे, बॉन्ड क्योंकि छिपा हुआ है, जिसमें हम बॉन्ड छिपा देते हैं, केवल एटम दिखाई देते हैं, वो कंडेंस स्ट्रक्चर होता है। आएगा सुन रहे, वो हमारा क्या होता है? कंडेंस स्ट्रक्चर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईच ऑफ द फॉलोइंग कंपाउंड राइट द कंडेंस फार्मूला। अब यहाँ पे हमें बॉन्ड लाइन भी दिखाना है, कंडेंस फार्मूला, कंडेंस तो है। अब यहाँ पे कंडेंस तो ये है, ठीक है, ये कंपाउंड का कंडेंस स्ट्रक्चर है ना, यहाँ पे जो दिख रहा है ये कंडेंस स्ट्रक्चर है, ये कंडेंस स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो है कि एक नीचे हमें दिखाई दे रहा है बॉन्ड लाइन फार्मूला, ये सब का सब हमारा बॉन्ड लाइन फार्मूला है। बॉन्ड लाइन फार्मूला लिखने से फ़ायदा क्या होता है? इससे हमारे बार बार जो है कि एटम्स को दिखाना नहीं पड़ेगा और हमारा कंप्लीट स्ट्रक्चर बन के तैयार हो जाएगा, कंप्लीट स्ट्रक्चर बन के तैयार हो जाएगा। आई बात समझे? अब इसके बाद हमने क्या क्या जान लिया? कंडेंस स्ट्रक्चर भी जान लिया, ओपन स्ट्रक्चर भी जान लिया, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ये कंप्लीट स्ट्रक्चर है, ये कंडेंस स्ट्रक्चर है, अरे बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन हमारा यहाँ दिया हुआ है, ये सारे बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर हमें दिख गए। अब यहाँ देखिए, एक्सपैंड ईच ऑफ द फॉलोइंग बॉन्ड लाइक फार्मूला एंड शो द एटम इंक्लूडिंग द कार्बन हाइड्रोजन। कार्बन हाइड्रोजन को शो करते हुए हमें ये इसको शो करना है। अब ये देखिए यहाँ पे सारा कंडेंस स्ट्रक्चर है, देख लीजिए, ये ओपन स्ट्रक्चर, ये कंप्लीट स्ट्रक्चर है, ये क्या है? कंप्लीट स्ट्रक्चर है, ये हमारा कंप्लीट स्ट्रक्चर है। आई बात सुन रहे? ऐसे ही
ये ओपन स्ट्रक्चर है, ओपन स्ट्रक्चर है, ये कंप्लीट स्ट्रक्चर है, ठीक है, कंप्लीट स्ट्रक्चर। इसके अलावा थ्री डायमेंशनल अगर रिप्रेजेंटेशन करना है, थ्री डायमेंशनल हमें रिप्रेजेंटेशन करना है तो कैसे करेंगे? तो अब यहाँ पे क्या होता है कि हम जो बॉन्ड होते हैं, दो तो हमारा प्लेन में होते हैं तो उनके लिए एक सिंगल लाइन होती है, जो हमारे प्लेन में होते हैं उनके लिए सिंगल लाइन होती है, लेकिन जो टूवर्ड द ऑब्जर्वर होते हैं, टूवर्ड द ऑब्जर्वर, उन्हें यूजिंग सॉलिड लाइन से दिखाते हैं, उसको क्या कहते हैं, जो हमारे तरफ होगा वो क्या होगा, सॉलिड होगा, जो हमसे दूर होगा उसको हम डैश से दिखाएंगे, ये हमारा क्या होगा, डैश से होगा, आई बात सुनने। बाकी के जो दो लाइनें हैं वो तो हमें बोर्ड के ऊपर बना सकते हैं टू डायमेंशन में, लेकिन जहाँ थ्री डायमेंशन है उस थ्री डायमेंशन को तो कंप्लीट करना पड़ेगा, उस थ्री डायमेंशन को कंप्लीट करके दिखाना पड़ेगा। तो अगर हम यहाँ पे थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बनाते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या दिख रहा है, ये देखिए, यहाँ पे क्या दिख रहा है, यहाँ हमें दिख रहा है कि ये जो वेज शेप है ऑब्जर्वर से बहुत दूर है, ऑब्जर्वर से बहुत दूर है, जो सॉलिड वेज है वो टूअर्ड द ऑब्जर्वर है, बाकी दो क्या है, प्लेन ऑफ पेपर पे है, प्लेन ऑफ पेपर पे है, प्लेन ऑफ पेपर पे है, ठीक है, आई बात समझ में। तो इस तरह से हम ऑर्गेनिक कंपाउंड को वेज एंड डैश रिप्रेजेंटेशन, इसको कहते हैं वेज एंड डैश स्ट्रक्चर, इसको कहते हैं, ठीक है, वेज एंड डैश स्ट्रक्चर इसको बोलते हैं, ठीक, इसी को हम बॉल से बना सकते हैं स्कूल में, इस तरह का फ्रेमवर्क दे सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, सबसे जो इम्पॉर्टेंट पार्ट है, इतना जो हम लोगों ने पढ़ लिया उनके अलावा भी इम्पॉर्टेंट पार्ट्स हैं, उनको भी ध्यान में देना है। तो इसमें सबसे पहला हमारा आता है क्लासिफिकेशन, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हमें करने जाना है। तो अब यहाँ पे ऑर्गेनिक कंपाउंड जो होते हैं क्लोज स्ट्रक्चर में भी होते हैं, ओपन स्ट्रक्चर में भी होते हैं, तो जो ओपन स्ट्रक्चर में होते हैं उनको हम एलिसाइक्लिक या ओपन कंपाउंड कहते हैं, और जो क्लोज होते हैं उन्हें रिंग कंपाउंड कहते हैं, उन्हें या तो हम जो है कि क्लोज वाले जो है साइक्लिक कंपाउंड कह सकते हैं, ठीक है, ये साइक्लिक कंपाउंड भी कह सकते हैं, रिंग कंपाउंड भी कर सकते हैं, इतनी तरह से हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को शो कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। एक तो दो दो बना लेते हैं, ए साइक्लिक या ओपन स्ट्रक्चर, जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड ओपन स्ट्रक्चर है उनको एक साइड में, उनकी प्रॉपर्टी अलग होगी, और बाकी जो जिन्हें हम साइक्लिक कंपाउंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्लोज रिंग स्ट्रक्चर होता है, तो ये दो तरह के हमारे कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं, अब हमारा जो साइक्लिक कंपाउंड है वो दो चीज़ों में बढ़ जाता है, एक तो होमोसाइक्लिक और दूसरा हेट्रोसाइक्लिक। तो हमें ये हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड के बारे में भी नहीं पढ़ना है, हमें इस हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड के बारे में नहीं पढ़ना है। तो अब इसके बाद होमोसाइक्लिक में हो गया एक एलिसाइक्लिक, एक एरोमेटिक हो गया। एलिसाइक्लिक में हमारे जो होंगे साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सीन, ब्यूटेन, प्रोपेन, ये सब आते हैं। एरोमेटिक में तो एरोमेटिक में क्या बेंजीनॉइड होंगे जो बेंजीन की तरह के होंगे, और नॉन बेंजीनॉइड होंगे जो बेंजीन की तरह नहीं दिखेंगे, मगर उनके अंदर एरोमेटिक कंपाउंड की प्रॉपर्टी होगी। एरोमेटिक कंपाउंड की प्रॉपर्टी क्या है, होगी, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग एक एक करके यहाँ पे हम लोग एक एक करके इनको, हमारा सबसे पहला एलिसाइक्लिक कंपाउंड,
ओपन चेन कंपाउंड, इसको हम जो है कि एलिफैटिक कंपाउंड कहते हैं, एलिफैटिक कंपाउंड, क्योंकि ये ओपन है, अनब्रांच है ना। जितने भी कंपाउंड यहाँ दिख रहे हैं देखिए, ये सब के सब क्या है, एलिसाइक्लिक है, इनमें कोई साइकिल नहीं है। लेकिन एक एलिसाइक्लिक होता है, उसमें ये हमारे कंपाउंड है एलिसाइक्लिक, ये कंपाउंड है ठीक है, ये नॉन एरोमेटिक है। और एरोमेटिक में अगर देखा जाए तो यहाँ पे ये सब बेंजीन, एनिलीन, नेप्थलीन और ट्रोपोलोन, ये सब ट्रोपोलोन वगैरह क्या है, ये सब जो है कि नॉन बेंजीनॉइड और ये बेंजीनॉइड हैं स्ट्रक्चर। अब इसके बारे में हम लोग कल फिर डिस्कस करेंगे। ओके, थैंक यू।